नमस्कार दोस्तों, टेक श्रेयंस में आप सभी को फिर से स्वागत है। दोस्तों आज मेरे पास एक पोको X3 Pro फिर से आया है नया केस के साथ। देखते हैं क्या क्या प्रॉब्लम है। ये तो कम्प्लीटली डेड है और ये मोबाइल जो मेरे पास कस्टमर ने दिए थे ये बोल रहे थे 3-4 शॉप से ये मोबाइल रिटर्न हो चुका है। क्या ये बनेगा नहीं बनेगा, इसको थोड़ा बना के दिखाइए। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं मोबाइल जो कंडीशन में कस्टमर ने मेरे को दिए थे उसी कंडीशन में रखा था और उसी कंडीशन में रिपेयर करते वक्त आपको भी दिखा रहा हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले एम्पियर कंजप्शन चेक करेंगे। ग्राफ मीटर में देखेंगे कितना एम्पियर कंजप्शन हो रहा है, क्या फॉल्ट है क्या नहीं है, सब कुछ बताऊंगा। वीडियो में एंड तक बने रहिए। आज की वीडियो में पोको X3 Pro जो कि डेड कंडीशन में मेरे पास आया है, दूसरा शॉप से रिटर्न आया है, देखेंगे इसमें क्या प्रॉब्लम है जिस वजह से ये मोबाइल डेड हो गया है और ये मोबाइल रिकवर हो रहा है या फिर नहीं होता है, इसको भी जानेंगे। सबसे पहले ग्राफ मीटर में लगा के देखते हैं कितना एम्पियर कंजप्शन हो रहा है। तो चलिए यहाँ पे चार्जर को मैं इनपुट किया हूँ। देखिए यहाँ पे 0 से 135 मिली एम्पियर कंजप्शन हो रहा है और फ्लक्चुएट हो रहा है। 0 से 135 तक जा रहा है, फिर से 0 हो रहा है, 0 से 135 तक जा रहा है। देखिए ग्राफ से आपको पता चल रहा होगा वोल्टेज किस तरह कंजप्शन हो रहा है। यहाँ पे ऊपर नीचे इसका लाइनिंग दिखा रहा है। इसका मतलब ये वोल्टेज ले रहा है फिर छोड़ रहा है, फिर ले रहा है फिर छोड़ रहा है। इसका मतलब क्या है? देखिए फ्रेंड्स, आपको मैं बताना चाहता हूँ ये हो सकता है कहीं शॉर्टिंग हो सकता है या फिर जो CPU है प्रॉपरली कनेक्टेड नहीं है बोर्ड के साथ, या फिर उस ड्राई कंडीशन में इस टाइप का वोल्टेज फ्लक्चुएट होता है या फिर कंजप्शन होता है। तो देखेंगे, इसको ओपन कर लेता हूँ। सबसे पहले वीडियो को बीच बीच में फास्ट फॉरवर्ड करके प्ले करूँगा ताकि आपका टाइम को बचा सकूँ, क्योंकि दोस्तों आपको मैं बताना चाहता हूँ आज की डेट में देखेंगे टाइम ही बहुत कीमती चीज़ है। टाइम आपके पास है सब कुछ है, टाइम नहीं है तो कुछ भी नहीं है। देखिए बोर्ड का कंडीशन मैं आपको दिखाऊंगा। सबसे पहले बोर्ड को मैं फ्रेम से निकाल लेता हूँ। देखिए क्या कंडीशन है, देख सकते हैं। ये कैमरा में आपको ठीक से दिखाई नहीं देगा, मैं माइक्रोस्कोप में जब दिखाऊंगा आपको पता चलेगा बाहर में किस तरह काम हो रहा है। देखिए दोस्तों, पोको X3 Pro में जो मेन प्रॉब्लम आ रहा है CPU और रैम ड्राई इशू आ रहा है। लेकिन मार्केट में क्या कर रहे हैं, क्या काम कर रहे हैं देख सकते हैं। देखिए CPU को ज़बरदस्ती हीट किया गया है और बैक साइड में जो पावर IC दिया गया है वहाँ पे भी हीटिंग किया गया है। क्या क्या है प्रॉब्लम, क्या नहीं है, इसको भी देखेंगे। सबसे पहले यहाँ पे चेक कीजिए CPU का चारों साइड में कितना फ्लक्स लगा है और इसका बॉल वगैरह दिखाई दे रहा है कि नहीं दे रहा है, देख सकते हैं। लेकिन यहाँ पे देखिए जो दो पावर IC पीछे PM8150 PML8150L जो लगा है, PM8150L जो लगा है, दोनों साइड में देख सकते हैं IC की कंडीशन और कैप्स देख सकते हैं कितना कैप साइड हुआ है, कितना ज़बरदस्त हीट किया गया है, देख सकते हैं। अभी तो यहाँ पे मैं बताना चाहता हूँ ये मोबाइल रिकवर होगा नहीं होगा अलग बात है, लेकिन यहाँ से हमको एक चीज़ सीखने के लिए ज़रूर मिलता है। क्यों और क्या मिलता है? देखिए पोको X3 Pro में जो मेन प्रॉब्लम है CPU और रैम ड्राई इशू है, लेकिन मार्केट में पावर IC को हीट कर रहे हैं, पावर IC को छेड़खानी कर रहे हैं, CPU रैम को छेड़खानी कर रहे हैं, CPU रैम को हीटिंग कर रहे हैं। क्या हीटिंग से ये सही हो सकता है? मैं आपसे पूछना चाहता हूँ। अगर नहीं तो फिर ज़बरदस्ती क्यों हीटिंग कर रहे हैं? आपको पता है CPU और रैम ड्राई हो रहा है। क्यों ड्राई हो रहा है? ये चलते वक्त जो हीटिंग हो रहा है उतना हीटिंग से ये ड्राई हो रहा है, लेकिन आप ज़बरदस्ती इसको हीट करेंगे। हीट करने से क्या मोबाइल सही होगा? बिल्कुल नहीं। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं, सबसे पहले मैं क्लीन करके इसका वोल्टेज वगैरह सब कुछ चेक कर रहा हूँ और यहाँ पे एम्पियर कंजप्शन देख सकते हैं विदाउट बैटरी पे। देखिए दोस्तों यहाँ पे जो वोल्टेज वगैरह मैं चेक कर रहा हूँ, क्यों चेक कर रहा हूँ? ताकि मेरे को पता चले कि शॉर्टिंग से इस टाइप का एम्पियर कंजप्शन हो रहा है या फिर ये CPU और रैम ड्राई हो जाने से इसी टाइप का एम्पियर कंजप्शन हो रहा है। जो कि आपको मैं हेडिंग में दिखाया, एम्पियर जो फ्लक्चुएट हो रहा था 0 से 135 मिली एम्पियर लेके फिर से 0 में आ रहा था, फिर से 135 मिली एम्पियर कंजप्शन हो रहा था, जो वेरी हो रहा था, जो फ्लक्चुएट हो रहा था। उसी तरह जो एम्पियर कंजप्शन ले रहा था ये शॉर्टिंग के वजह से ले रहा है या फिर इसमें CPU और रैम ड्राई हो जाने से इसी तरह एम्पियर कंजप्शन ले रहा है। इसको मैं अभी कंफर्म कर रहा हूँ, जो कि वोल्टेज चेक करने के बाद ही हमको फाइनल रिजल्ट मिल जाएगा। तो यहाँ तक मैं जहाँ चेक किया हूँ, जहाँ जहाँ वोल्टेज जो भी कोर लाइन है, बग लाइन है, 1.3 1.2 जो भी लाइन, हाई LDO लो LDO जो भी लाइन में चेक किया हूँ बिल्कुल सही तरह वोल्टेज आ रहा है, जो कि आपको आपके स्क्रीन में मीटर लगा दिया हूँ वहाँ पे भी देख सकते हैं।
तो दोस्तों यहाँ पे बताने का मेन चीज़ यही है कि आप देखिए पोको X3 हो या फिर पोको X2 हो, किसी भी मोबाइल को रिपेयर करने के लिए दे रहे हैं, जहाँ पे आपको डाउट लग रहा है काम यहाँ पे नहीं हो पाएगा या फिर जहाँ पे आपको 100% आप श्योर हैं यहाँ पे ये शॉप में काम हो सकता है, तो वहीं पे दीजिए। अदरवाइज ऐसा दुकान में देंगे तो बोर्ड का कंडीशन यही होगा। ये मोबाइल 100% रिकवर होगा नहीं होगा ये तो मेरे को अभी तक रिजल्ट भी पता नहीं है, लेकिन आगे में जब इसका रिजल्ट देखेंगे आपको भी पता चलेगा मोबाइल बनेगा या फिर नहीं बनेगा, या फिर इसका बनने के बाद और इसमें क्या प्रॉब्लम आ रहा है। ये सब कुछ क्लियर करना पड़ता है पहले से। अगर इस कंडीशन में आए तो हम लोग भी गारंटी नहीं देते ये 100% श्योर ये मोबाइल रिकवर हो पाएगा या फिर नहीं। तो चलिए इसमें एक डायग्नोस करते हैं, क्या मोबाइल सक्सेसफुली रिकवर कर सकते हैं या फिर नहीं, क्योंकि बोर्ड का कंडीशन आपको मैं दिखा दिया और सीपीयू का साइड में भी दिखाऊंगा क्या कंडीशन बना हुआ है। तो सबसे पहले यहाँ पे पावर सेक्शन में दिखा चुका हूँ और यहाँ पे देखिए सीपीयू का साइड में दिखा रहा हूँ सीपीयू का कंडीशन क्या किए हैं। जो टेक्नीशियन के पास गया होगा इस तरह नहीं करना चाहिए, क्योंकि आपको पता है पोको X2, पोको X3, पोको X3 प्रो में अभी CPU रैम ड्राई इशू आ रहा है और इसको ज़बरदस्ती इसको हीट करके इसी तरह कंडीशन बनाना मेरे को भी ठीक नहीं लग रहा है। और दूसरी बात, ये कंडीशन में क्या मोबाइल रिकवर हो सकता है? अगर हो सकता है तो इसको हीटिंग कीजिए, नहीं होगा तो बिल्कुल हीटिंग करना ही छोड़ दीजिए। मैं आपको एक चीज़ बता रहा हूँ, देखिए आप जब मोबाइल यूज करते हैं इसका CPU रैम हीटिंग हो रहा है और ये हीटिंग के वजह से ही ये ड्राई इशू आ रहा है सभी सेट में। और अगर इसको ज़बरदस्ती ऊपर से हीट करेंगे तो और भी डेड कंडीशन में जाएगा, वहाँ से तो रिकवर होने का कोई भी चांस नहीं है। फिर भी ज़बरदस्ती आप इसको हीटिंग कर रहे हैं और कंडीशन ये इसी तरह बना रहे हैं, तो मतलब ही नहीं है मोबाइल रिपेयर होगा नहीं होगा, मतलब नहीं है। देखिए दोस्तों, आप अगर टेक्नीशियन हैं इसी तरह काम कीजिए, आपको भी पैसा मतलब मिल सके। अगर ज़बरदस्ती इसको हीट करके छोड़ देंगे 2 दिन 4 दिन चलेगा, अगर चल भी जाता 2 दिन 4 दिन चल भी जाता, लेकिन ये रिजल्ट सही नहीं निकलेगा, क्योंकि जब तक इसका CPU और रैम को रिवॉल्व नहीं करेंगे तब तक ये मोबाइल ओके नहीं होगा। बिल्कुल मतलब जैसे नॉर्मली चलना चाहिए उसी तरह नहीं चलेगा जब तक इसका CPU और रैम रिवॉल्व नहीं होगा। मोबाइल में ये जो पोको X3 प्रो में इसी तरह प्रॉब्लम आ रहा है। आज की डेट में देखेंगे CPU और रैम ड्राई इशू 100% मोबाइल में यही प्रॉब्लम देखने के लिए मिल रहा है। फिर भी आप ज़बरदस्ती इसको हीटिंग करके मोबाइल को बर्बाद ही कर रहे हैं और कुछ नहीं। तो चलिए दोस्तों, कोई बात नहीं, मतलब ही नहीं है। देखिए दोस्तों, आपको मैं बताना चाहता हूँ मार्केट में इसी तरह काम होगा, हम लोगों के पास आएगा, रिकवर होगा नहीं होगा, एक चीज़ हमको सीखने के लिए ज़रूर मिलेगा, क्योंकि इसमें टाइम वेस्ट कर रहे हैं तो कुछ ना कुछ सीखने के लिए ज़रूर एक छोटा सा भी नॉलेज मिलेगा। लेकिन इसीलिए मैं टाइम इसमें वेस्ट किया हूँ। मोबाइल होगा नहीं होगा ये मेरे को टेंशन नहीं है, या फिर मोबाइल होने से भी अच्छा है नहीं होने से भी अच्छा है, लेकिन एक चीज़ तो हमको एक चीज़ यहाँ से सीखने के लिए ज़रूर मिलेगा, वही चीज़ हमको चाहिए। ठीक है, हम जितना मोबाइल में टाइम वेस्ट करेंगे, जितना मोबाइल को अच्छे से डायग्नोस करेंगे, हमको सीखने के लिए मिलेगा और कुछ नहीं। आप जितना बड़े से बड़ा टेक्नीशियन को देख लीजिए, ट्राई करते हैं उसमें रिपेयर करने की कोशिश करते हैं, मतलब 99% 99.9% तक कोशिश करते हैं, हार नहीं मानते। क्यों? क्योंकि उनको पता है आज नहीं तो कल 100% ये सेट रिकवर होगा। ठीक है, तो चलिए दोस्तों, मैं बड़ा बात नहीं करूंगा और यहाँ पे मोबाइल को सीधा रिपेयर करूंगा। आपके पास कोई भी फॉल्टी मोबाइल है, रिपेयर नहीं हो पा रहे, तो मेरे को भेज सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन में एड्रेस दे दिया हूँ, उसी एड्रेस में मेरे को कुरियर कर सकते हैं। और आपको हेडिंग में भी दिखा दिया, इंट्रो में एड्रेस दे दिया हूँ, आउट्रो में भी एड्रेस दे दिया हूँ, और आपके स्क्रीन में जो मोबाइल नंबर दिया हूँ उसी नंबर पे मेरे को कॉल और व्हाट्सएप में क्वेरीज कर सकते हैं। तो दोस्तों, कुछ दिन पहले मैं वीडियो एक डाला था जो कि दूसरा शॉप से वो भी रिटर्न आया था, लेकिन उसमें ज़्यादा कुछ काम नहीं हुआ था, लेकिन वो तो 100% रिकवर हो गया। उसमें भी 2 बार काम करना पड़ा, ऐसा नहीं है कि फर्स्ट शॉट में ही मोबाइल रिकवर हो गया, 2 बार उसमें काम करना पड़ा। उसमें डिस्प्ले नहीं आ रहा था, फिर इसको रिवॉल्विंग किए, रिवॉल्व से सक्सेस हो गया। तो प्रॉब्लम देखिए, मैक्सिमम जितना भी मैं पोको X3 प्रो हो, पोको X2 हो, पोको X3 हो, या फिर जो भी पेस्टेड CPU वाला मोबाइल में रिपेयर कर रहा हूँ, क्या काम कर रहा हूँ? CPU रैम को रिवॉल्व कर रहा हूँ या फिर CPU को रिवॉल्व कर रहा हूँ। काम इसी तरह आ रहा है, वीडियो इसी तरह डाल रहा हूँ। देखिए, बहुत सारा कमेंट्स भी आ रहा है कि मतलब ये जो CPU रिवॉल्विंग के अलावा और कुछ वीडियो डालिए। देखिए दोस्तों, ये जो काम कर रहा हूँ इससे अगर फुर्सत मिलेगा तो दूसरा काम को पकड़ सकता हूँ ना। आप खुद ही समझिए, खुद ही बताइए। ठीक है,
मेरे पास यही काम आ रहा है तो यही वीडियो डालूंगा ना, और दूसरा तो वीडियो डाल नहीं सकता। जो काम आ रहा है उसी को मैं डाल रहा हूँ। जो कस्टमर मेरे पास भेज रहे हैं, जो व्यूअर मेरे पास भेज रहे हैं, उन्हीं का मोबाइल रिपेयर करके उन्हीं को दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। तो दोस्तों, आपके पास भी कोई फॉल्टी मोबाइल है, रिपेयर के लिए भेज सकते हैं। उसी तरह वीडियो बना के आपको भी दिखाने की कोशिश करूँगा। हो सकता है वीडियो थोड़ा सा डिले हो जाता है, क्योंकि मैं काम में थोड़ा सा फोकस ज़्यादा करता हूँ। वीडियो आज नहीं तो कल ही डाल भी ही सकता हूँ, लेकिन इसीलिए वीडियो को थोड़ा सा डिले कर देता हूँ। और काम जो है जितना जल्दी हो सके काम को निकालने की कोशिश करता हूँ। जो भी होगा, जितना जल्दी होगा, मैं रिजल्ट देने की कोशिश करता हूँ। तो दोस्तों, आज का वीडियो में यही चीज़ बातचीत चल रहा है। पोको X3 Pro जो कि डेड कंडीशन में आया था, मार्केट में किस तरह काम हुआ है दिखा दिया आपको। चलिए, इसका CPU को निकाल लिया हूँ, क्योंकि हमको पता चल गया कि इसमें CPU ड्राई इशू था, क्योंकि वोल्टेज वगैरह सब कुछ चेक कर लिए थे, वोल्टेज बन रहा था। अगर शॉर्टिंग होता तो शॉर्टिंग से वोल्टेज कभी भी आउटपुट नहीं आता। तो वोल्टेज आउटपुट मिल रहा था, लेकिन ये CPU कनेक्टेड नहीं था, जो कि ड्राई इशू आ रहा है पोको X3 Pro में। यही चीज़ प्रॉब्लम था और इसको मैं निकाल चुका हूं, जो कि आपके स्क्रीन में देख सकते हैं। वीडियो को फास्ट फॉरवर्ड करके प्ले कर रहा हूं ताकि आपका टाइम भी बच सके। चलिए दोस्तों, CPU को अभी क्लीन विलिंग करके जो भी रिवॉल्विंग करना है करके देखते हैं ये मोबाइल सक्सेसफुली रिकवर होता है या फिर नहीं। तो दोस्तों, ये वीडियो में एंड तक बने रहिए। आज की वीडियो में पोको X3 Pro जो कि डेड कंडीशन में आया है, इसको अभी काम कर रहे हैं। रिजल्ट आगे में मिलेगा नहीं मिलेगा ये आगे में पता चलेगा, लेकिन अभी तक देखिए CPU को मैं निकाल के प्रॉपरली क्लीन कर चुका हूँ। रैम को अभी क्लीन कर रहा हूँ, जो कि आपके स्क्रीन में देख सकते हैं। रैम को भी क्लीन करके रिवॉल्व करेंगे, फिक्स करेंगे और देखेंगे रिजल्ट मिल रहा है या फिर नहीं। तो दोस्तों, ये वीडियो में एंड तक बने रहिए। वीडियो कैसा लग रहा है कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब करके घंटी को दबा दें, नोटिफिकेशन को ऑल में सिलेक्ट करके छोड़ दें, ताकि आने वाले समय में जितना भी वीडियो अपलोड करूँगा आपके पास सबसे पहले नोटिफिकेशन पहुँच सके। तो दोस्तों, वीडियो को कंटिन्यू करते हैं और वीडियो में एंड तक बने रहिए।
देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पे रैम के ऊपर एक एक बॉल को कनेक्ट कर रहा हूँ, क्योंकि ये जो रैम के ऊपर बॉल वगैरह बना है इसको प्रॉपरली रिवॉल्व करना चाहिए। फिर भी मैं 2-3 बॉल यहाँ पे नहीं है, वो नहीं भी होने से चलेगा। मैं चेक कर लिया था, ये GND लाइन है यानी कि ग्राउंड लाइन है, वो नहीं भी रहने से चलेगा। लेकिन आप कोशिश कीजिए पूरा 100% जो भी CPU रैम रिवॉल्व कर रहे हैं बिल्कुल अच्छे से रिवॉल्व हो। देखिए यहाँ पे तो बॉल निकल गया था, वो कोई मैटर नहीं करता, ग्राउंड लाइन है, लेकिन कनेक्टिविटी लाइन नहीं होना चाहिए। तो बोर्ड में देख सकते हैं CPU को पहले से इंस्टॉल कर चुका हूँ, लगा चुका हूँ, CPU को बैठा चुका हूँ बोर्ड में। अभी बोर्ड के ऊपर में जो भी ग्लू वगैरह लगा था इसको थोड़ा सा मैं क्लीन करके मेन विंडो में लेके जाता हूँ और इसमें एम्पियर चेक करेंगे कितना एम्पियर कंजप्शन हो रहा है। पहले तो फ्लक्चुएट हो रहा था, अभी CPU को रिवॉल्व कर चुके हैं, बोर्ड में फिक्स कर चुके हैं कितना एम्पियर कंजप्शन हो रहा है। यहाँ से हमको एक आइडिया मिलेगा ये सेट जिंदा हो पाएगा या फिर नहीं। क्योंकि दोस्तों वोल्टेज वगैरह पहले से मैं चेक कर चुका था, वोल्टेज पावर सेक्शन ओके था। CPU लाइन ड्राई इशू के वजह से इसमें जो एम्पियर फ्लक्चुएट हो रहा था पहले से आपको हेडिंग में दिखाया हूँ, जो कि ग्राफ मीटर में। अभी फिर से ग्राफ मीटर को आपके सामने चालू करता हूँ और कितना एम्पियर कंजप्शन हो रहा है इसको चेक करते हैं। देखिए मैं चार्जर को इंसर्ट कर दिया हूँ, एक बार 167 तक गया था, उसके बाद 155 मिली एम्पियर पे स्टॉक है और नोटिफिकेशन लाइट ब्लिंक हो रहा है। इसका मतलब ये CPU और जो UFS पहले से लगा था इसको तो हम छेड़खानी नहीं किए, बिल्कुल प्रॉपरली काम कर रहा है, 100% वर्किंग है। तो यहाँ पे मैं डिवाइस मैनेजर को आपके सामने लेके आता हूँ। देखिए डिवाइस मैनेजर ले आया हूँ और डिवाइस मैनेजर में चेक करते हैं USB को इंसर्ट करके क्या इसमें कोई पोर्ट वगैरह बन रहा है कि नहीं, क्योंकि एम्पियर कंजप्शन के हिसाब से मैं बताना चाहता हूँ 100% पोर्ट बनेगा। देखिए मैं विदाउट बैटरी पे यहाँ पे नोटिफिकेशन लाइट दिखा रहा हूँ, विदाउट बैटरी पे ये पोर्ट नहीं बनेगा। तो फिर से बैटरी कनेक्ट करके यहाँ पे देखिए IDL पोर्ट बन गया, यानी कि क्वालकॉम HS QSB QD लोडर 9008 पोर्ट दिखा रहा है। इसका मतलब इसमें रैम अभी लगा नहीं है, उसीलिए 9008 पोर्ट दिखा रहा है। तो यहाँ से हमको कंफर्म पता चल गया कि ये CPU भी जिंदा है, UFS भी जिंदा है। अभी रैम लगाने के बाद हमको 100% सियोरिटी मिल जाएगा कि ये सेट चालू हो पाएगा या फिर नहीं। यहाँ से तो 95% में सक्सेस हो गया हूँ, क्योंकि 95% मेरा काम मतलब सफल हो गया है। तो और 5% देखते हैं 5% में क्या रिजल्ट मिलता है, क्योंकि मैं मेहनत किया हूँ और रिजल्ट 100% श्योर मिलेगा। देखिए आप भी रिजल्ट क्या मिल रहा है क्या नहीं। अभी रैम को लगाते हैं और रैम लगाने के बाद हमको पता चल जाएगा, आपके सामने दिखाऊंगा रैम लगाने के बाद ये सेट रिकवर हो रहा है या फिर नहीं। तो यहाँ पे वीडियो को थोड़ा सा फास्ट फॉरवर्ड करूँगा और आपको दिखाता हूँ ये रैम को लगा के, रैम लगाने के बाद ये सक्सेसफुली रिकवर हो रहा है या फिर नहीं हो रहा है। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लग रहा है, और आपके पास कोई फॉल्टी मोबाइल है, रिपेयर नहीं हो पा रहा है, तो मेरे को भेज सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन में मेरा एड्रेस दे दिया हूँ, उसी एड्रेस में मेरे पास कुरियर कीजिए। जो भी होगा इसी तरह वीडियो बना के आपको दिखाने की कोशिश करूँगा और मैं मेरी तरफ से 100% श्योर से मैं काम करूंगा कि आपका सेट रिकवर कर सकूं। तो दोस्तों यहाँ पे रैम के ऊपर देखिए बहुत सारा कार्बन जमा हुआ है, यानी कि डीऑक्सीडाइज हुआ है। एक एक बॉल को अगर इसी तरह काम करेंगे तो टाइम लगेगा। तो वीडियो को मैं बीच में फास्ट फॉरवर्ड करूँगा, लेकिन वॉइस ओवर कर रहा हूँ इसलिए फास्ट फॉरवर्ड भी नहीं कर पा रहा हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं एक एक बॉल को इसी तरह क्लीन कर लेना है। इससे अच्छा जो वायर वाला ब्रश आता है, स्टील ब्रश आता है, उसी से क्लीन करने से भी अच्छा क्लीन हो जाता है। लेकिन एक एक बॉल को अगर क्लीन करेंगे टाइम काफ़ी वेस्ट होगा इसमें। तो फिर भी मैं कोशिश कर रहा हूँ एक एक बॉल को ही आपको दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। जो कि मेन प्रॉब्लम है इसी का, पोको X2 हो X3 हो, इसी तरह कार्बन होने के बाद ये ड्राई हो जाता है और CPU के साथ जो रैम लगता है या फिर जो बोर्ड नीचे बोर्ड में CPU कनेक्ट है वो बोर्ड के साथ कनेक्टिविटी टूट जाता है, छोड़ देता है। उसके साथ मतलब ये प्रॉब्लम दिखाना चालू हो जाता है। जब से ये कार्बन हुआ, जब से इसमें ड्राई इशू आ गया, तो कुछ ना कुछ 100% प्रॉब्लम आएगा। जैसे हैंग और लोगो प्रॉब्लम, रीस्टार्टिंग इशू, लोगो पे स्टॉक हो जाना, या फिर कभी कभार चालू होगा, कभी चलाते चलाते फिर से हैंग होके ऑटोमेटिक ऑफ हो जाएगा। इस तरह जो प्रॉब्लम आ रहा है, मतलब ये ऑटोमेटिकली प्रॉब्लम जो आ रहा है ये CPU ड्राई इशू से ही आ रहा है और उसमें कोई भी हार्डवेयर का इशू नहीं है। जो कि हार्डवेयर सेक्शन में आज की वीडियो में दिखाया कितना छेड़खानी हुआ था, जो कि यहाँ तक ले आया हूँ। ये CPU IDL पोर्ट अभी तक बन गया है, यानी कि ये 95% मोबाइल चालू हो चुका है। अभी रैम लगाने के बाद ये 100% चालू हो जाएगा।
तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लग रहा है कमेंट कीजिए, और आपके पास जो भी फॉल्टी मोबाइल है भेज सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन में तो एड्रेस दे ही दिया हूँ, और आपके स्क्रीन में जो नंबर दिया हूँ उसी नंबर पे मेरे को कॉल और व्हाट्सएप में क्वेरीज कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, चलिए रैम को लगा लेते हैं और देखते हैं इसका रिजल्ट क्या मिल रहा है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे रैम लगाने का टाइम में, CPU निकालने का टाइम में, CPU बैठाने का टाइम में, रैम बैठाने का टाइम में कितना टेम्परेचर रखना चाहिए आपके स्क्रीन में दे दिया हूँ। क्योंकि टॉपिक दूसरा बात कर रहा हूँ, लेकिन काम जो कर रहा हूँ आप देख सकते हैं। मार्केट में जो बातचीत चल रहा है वही चीज़ को आपको मैं बताने की कोशिश किया। तो दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले रैम को लगा लेते हैं, और लगाने के बाद रिज़ल्ट देखने की कोशिश करेंगे क्या रिज़ल्ट मिल रहा है। देखिए, मैं एक एक बॉल को, एक एक कॉर्नर को मैं ध्यान से देख रहा हूँ, ताकि रैम लगाने के टाइम में कोई शॉर्टिंग वगैरह ना हो। ताकि देखिए, मेहनत तो इसमें 2.5-3 घंटा मेहनत हो चुका है। मैं वीडियो में आपको फास्ट फॉरवर्ड करके दिखा रहा हूँ ताकि आपका टाइम ज़्यादा वेस्ट ना हो, उसीलिए। लेकिन इसमें जो रियल टाइम में काम किया हूँ 2.5-3 घंटा से ऊपर ही काम किया हूँ, कम में ये हुआ नहीं है, क्योंकि बोर्ड का कंडीशन मैं पहले आपको दिखा चुका हूँ। तो चलिए दोस्तों, यहाँ पे 330 टेम्परेचर रखा हूँ और AR को 80 में रख के रैम को अभी मतलब बोर्ड में फिक्स कर रहा हूँ, CPU को ऊपर में फिक्स कर रहा हूँ। तो रैम को लगाने के बाद रिजल्ट आपको दिखाऊंगा क्या रिजल्ट आ रहा है या फिर नहीं आ रहा है। तो दोस्तों कमेंट कीजिए क्या रिजल्ट मिलेगा, और आपके पास कोई भी फॉल्टी मोबाइल है, आप किस तरह काम कर रहे हैं मेरे को कमेंट्स में बता सकते हैं, या फिर पर्सनली मेरे को व्हाट्सएप में बता सकते हैं। जो भी होगा मैं आपको बताने की कोशिश करूंगा, दिखाने की कोशिश करूंगा, इसी तरह जैसे ये वीडियो में दिखाया हूं। तो जो भी टेक्नीशियन भाइयों को ये वीडियो थोड़ा सा बुरा लग रहा है, मेरे को माफ़ करें। जो मार्केट में काम हो रहा है, जो मार्केट से काम आ रहा है, वही चीज़ को मैं दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। देखिए, मैं जो भी कस्टमर जिस कंडीशन में लाएगा उसी कंडीशन में वीडियो बनाने की कोशिश करता हूँ, उसी कंडीशन से रिकवर करने की कोशिश करता हूँ। रिकवर होगा नहीं होगा ये अलग मैटर है, लेकिन जो काम करता हूँ वही चीज़ मैं दिखाता हूँ। ठीक है, तो देखिए दोस्तों, बात करते करते रैम को भी लगा चुका हूं और रिजल्ट देखेंगे। अभी बोर्ड को थोड़ा सा कूल डाउन करते हैं, क्योंकि बोर्ड काफ़ी हीटिंग है। 330 टेम्परेचर में खोल रहे हैं तो निकाल रहे हैं, लगा रहे हैं तो टेम्परेचर से बोर्ड हीटिंग होगा ही होगा। अभी देखिए, अभी जितना भी हीटिंग करने से कोई इशू नहीं होगा, क्योंकि ऑलरेडी इसमें CPU रैम को रिवॉल्व कर चुके हैं। ओनली इसमें UFS बचा है। UFS को अगर थोड़ा सा हीटिंग करेंगे तो ड्राई इशू हो सकता है। यानी कि मैं बोलने का मतलब यह है, थोड़ा बहुत हीटिंग करने से भी अभी ये चलेगा, कुछ मतलब नहीं, मतलब कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। और CPU का जस्ट नीचे इसका PM8150V लगा है, इसको भी हीट होने से ये IC भी ड्राई हो सकता है। मतलब बोर्ड को अभी बोलने का मतलब ये है कि अभी जानबूझ के इसको हीटिंग नहीं करना है। बाई चांस अगर कोई टेक्नीशियन के पास चला जाता है, थोड़ा बहुत हीट कर दिए, तो इस कंडीशन में सेट चालू हो जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। लेकिन पेस्टेड CPU को जब हीटिंग करेंगे तो जो डेड इशू, रिस्टार्टिंग इशू आया था, वो डेड हो जाएगा। अगर आपके हाथ में चल रहा है, किसी टेक्नीशियन के पास गया, इसको हीटिंग कर दिए, फिर डेड ही हो जाएगा और डेड से रिकवर होगा ही नहीं। तो इसी तरह ये काम हुआ था। 3-4 शॉप से बोल रहे थे, कितना शॉप से रिटर्न आया मेरे को पता नहीं, मेरे पास आया। मैं अभी कंडीशन आपको दिखा रहा हूँ क्या कंडीशन है मोबाइल का। तो यहाँ पे दोस्तों सबसे पहले फिर से एम्पियर कंजप्शन चेक करेंगे, कितना एम्पियर कंजप्शन हो रहा है। देखिए, रैम लगाने के बाद अभी देखते हैं कितना एम्पियर कंजप्शन हो रहा है। देख सकते हैं 159 मिली एम्पियर पे स्टॉक है, और नोटिफिकेशन लाइट भी देख सकते हैं ब्लिंकिंग हो रहा है विदाउट बैटरी पे। देखिए, बैटरी का भी कनेक्ट नहीं किया हूँ, डिस्प्ले को भी कनेक्ट नहीं किया हूँ। देखिए, अभी जैसे ही बैटरी को कनेक्ट करके यहाँ पे चार्जिंग एम्पियर मीटर को लगाया, चार्जिंग को इंसर्ट किया, तो यहाँ पे डायरेक्ट लोगो आके बैटरी का साइन भी दिखा रहा है, और सेट चालू भी 100% हो गया है। तो दोस्तों देख सकते हैं आपके सामने जो भी काम किया, इसी तरह काम करेंगे तो 100% रिजल्ट मिलेगा। तो चलिए दोस्तों, मोबाइल को बूट करते हैं, पावर की को प्रेस करके देखते हैं मोबाइल कम्प्लीटली ऑन हो रहा है या फिर नहीं, या फिर ऑन होने के बाद और कुछ प्रॉब्लम दिखा रहा है, इसको भी चेक कर लेते हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो में जो कंडीशन में मेरे पास बोर्ड आया था, मोबाइल आया था, उस कंडीशन में कोई भी टेक्नीशियन देखेंगे बोर्ड को तो डीमोटिवेट हो जाते हैं पहले से ही। मतलब ये नहीं हो सकता, टाइम वेस्ट करेंगे, रिजल्ट मिलेगा नहीं मिलेगा, ये मैटर नहीं करता। आप कॉन्फिडेंस होना चाहिए, एक बार ट्राई ज़रूर कीजिए।
रिजल्ट मिलेगा नहीं मिलेगा वो काम के ऊपर डिपेंड है, आपका मेहनत के ऊपर डिपेंड है। लेकिन आपको एक चीज़ सीखने के लिए हमेशा कुछ ना कुछ वही बोर्ड से मिलेगा। अगर ये मोबाइल रिकवर नहीं भी होता तो मेरे को कुछ ना कुछ यहाँ से नॉलेज ज़रूर गेन होता। तो दोस्तों देख सकते हैं आपके स्क्रीन में मोबाइल कम्प्लीटली चालू हो चुका है। और कुछ प्रॉब्लम होगा नहीं होगा, कम्प्लीटली उसको पूरा फिटिंग करेंगे, कैमरा वगैरह सब कुछ लगा के देखेंगे और जो भी पिन पैटर्न पासवर्ड दिए हैं कस्टमर ने उन्हीं को बताऊंगा दिखा के, और सिम वगैरह लगा के सब कुछ ट्राई करूंगा, उसके बाद ही डिलीवर दूंगा। जो भी क्वेरीज रहेगा आपके स्क्रीन में जो डिस्प्ले में डायल किया हूँ नंबर, उसी नंबर पे मेरे को क्वेरीज कीजिए। तो दोस्तों आज का वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको ज़रूर से पसंद आया होगा। मिलता हूँ दोस्तों और किसी वीडियो में और किसी टॉपिक में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।